आपका नाम क्या है? विशाल सुरेश रावत। ओके विशाल, आपका उम्र क्या है? 7 year old। 7 years old। अच्छा, हम लोग अभी एक्यूप्रेशर कुछ दिनों से सीख रहे हैं, तो क्या हुआ है फायदा आप बताना चाहते थे, बताइए। बिंदी वाला करके ना मेरा कैसे करते थे? सर ऐसे। अच्छा, कब सिर दर्द हुआ था? बहुत दिन हो गए। अच्छा, तो क्या हुआ ये बिंदी वाला पॉइंट करके क्या फायदा हुआ? मेरा सर दर्द ना हम्म। दर्द नहीं कर रहा है। अच्छा, सच्ची? हाँ। दवाई तो नहीं खाए थे आप? नहीं। ओ बढ़िया। कितने दिन में सर दर्द ठीक हो गया? 4-5। 4-5 दिन में ठीक हो गया? रोज होता था पहले? हाँ। अच्छा, बहुत बढ़िया, सबको इसके लिए क्लैप करो विशाल के लिए। हाँ, बहुत बढ़िया बात। थैंक यू विशाल।